लगातार हो रही बारिश से जहां जनजीवन अस्त व्यस्त हुआ है, वहीं रबी की फसलों को नुकसान पहुंच रहा है। खराब हुई फसलों को देखने के लिए महाराजपुर विधायक नीरज विनोद दीक्षित, राजस्व और कृषि विभाग के अधिकारी हलपालपुर क्षेत्र के कई गाँव में पहुंचकर खराब फसलों का मुआयना किया। किसानों को सरकार से मदद दिलाने का भरोसा दिलाया। विधायक नीरज विनोद दीक्षित ने मुख्यमंत्री शिवराज सिंह चौहान को पत्र लिखकर अधिक वर्षा, ओलावृष्टि से खराब हुई फसलों की क्षतिपूर्ति दिलाने की मांग की।